मेरे प्यारे मित्रों, इकाई अंक का ये सवाल जहाँ पर 1 से लेकर के 100 तक के सभी अभाज्य संख्याओं के गुणनफल का इकाई अंक बताना है कि क्या होगा। तो सबसे पहले हम कुछ अभाज्य संख्याओं को लिख लेते हैं भाई। जैसे कि पहला अभाज्य संख्या हमारा 2 होता है, उसके बाद 3, फिर 5, फिर 7, फिर 11 और फिर 13 अभाज्य संख्याओं को हमने लिख रखा है। अब लिखे गए अभाज्य संख्याओं के सेट को जब हम लोग ध्यान से देखते हैं तो हमारे सेट में एक जोड़ी ऐसा है 2 और 5 का कि जिसका गुणनफल 10 हो जाता है। अब चाहे हम इस 10 को किसी भी अन्य अभाज्य संख्या से क्यों न गुना करें, हमारे गुणनफल का इकाई अंक 0 ही हो जाता है और हमारा सवाल भी खत्म हो जाता है।